हेलो दोस्तों, साथियों, प्रियजनों, आप सभी को अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्कार। आज हम बात करेंगे, चर्चा करेंगे सेपोडॉक्सिन एंटीबायोटिक के बारे में। ये काफ़ी महत्वपूर्ण एंटीबायोटिक है और काफ़ी असरदार एंटीबायोटिक है ये। इसका इस्तेमाल जैसे आपका चेस्ट का इन्फेक्शन हुआ, सर्दी खांसी हुआ जो पुराने से पुराना है, या फिर पेट का इन्फेक्शन हुआ, पेट का संक्रमण हुआ, या यूटीआई इन्फेक्शन वगैरह हुआ, वैसे समस्याओं में इस मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है। ये सेपोडॉक्सिन इसका कम्बिनेशन है। इस दवा का नाम है रेस्क्यू 50, मतलब ये 50 mg का है। इसका इस्तेमाल खासतौर से वैसे संक्रमण में या इन्फेक्शन में किया जाता है, जैसे कि आपका चेस्ट का इन्फेक्शन हो, सर्दी खांसी हो, पेट का इन्फेक्शन हो। और इसका इस्तेमाल तब करना है जब आपका परेशानी सप्ताह दिनों तक ठीक नहीं हो पाता है, तब जाकर के आपका एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करना है। अन्यथा तुरंत सर्दी खांसी हो तो आप इसका इस्तेमाल नहीं करें। इसका इस्तेमाल तब करना है जब आपका कोई भी समस्या या बीमारी सप्ताह दिनों तक कंटिन्यू रहता है, आराम नहीं मिलता है, ठीक नहीं होता है, तब जाकर के इसका इस्तेमाल करना है। और ये स्पेशली जो है सेपोडॉक्सिन, ये ओरल सस्पेंशन है जो बच्चों के लिए है। इससे बच्चों में होने वाली समस्या है, बीमारी है, सर्दी खांसी, जुकाम, नज़ला, सांस लेने में तकलीफ होना या सांस फूलना, वैसी समस्याओं में ये काफ़ी असरदार दवा है, काफ़ी असरकारक दवा है ये। इसके सेवन से आपको जो बच्चों में जो इन्फेक्शन अटैक किया हुआ है, उस संक्रमण को इसके सेवन से, इसके असर से तुरंत खत्म होता है और आपका बच्चा सर्दी खांसी, नज़ला, साइनस, जुकाम से जो पीड़ित है उसमें तुरंत आराम मिलता है। और इसका इस्तेमाल आप पेट के इन्फेक्शन में भी कर सकते हैं। ये पेट के इन्फेक्शन के लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण दवा है। जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं यही रेस्क्यू है। इसका कॉम्बिनेशन है सेपोडॉक्सिन, ये एंटीबायोटिक दवा है। और मैं खास तौर से बताना चाहूँगा कि इसका इस्तेमाल किसी भी अच्छे केमिस्ट या डॉक्टरों के सलाह पर ही देंगे। अपने मन से बिल्कुल भी आप इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि इसका फ़ायदा डॉक्टर और केमिस्ट ही जानता है। इसका इस्तेमाल कब करना है, कैसे करना है, ये सब आपको जो अच्छे केमिस्ट हैं, जो डॉक्टर हैं, आपको ही बताएंगे। इसका इस्तेमाल अपने मन से बिल्कुल भी ना करें और हमारा वीडियो लास्ट तक देखें। और ये सिर्फ जानकारी भर के लिए है, सिर्फ आप जानकार बनिए हमारा वीडियो देख करके, सिर्फ जानकारी के लिए। इसका इस्तेमाल आपको अपने मन से नहीं करना है। इसका इस्तेमाल जब आपको करना हो तो आप अच्छे केमिस्ट या डॉक्टर से सलाह लेकर के ही इस्तेमाल करें। आप जो हमारा वीडियो देख रहे हैं ये कैसा लगा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारा जो चैनल है सुकून ऑफ वर्ल्ड, आप जो है प्रार्थना के साथ, विनती के साथ कहूँगा कि आप लोग जो है फेसबुक पर फॉलो कर दीजिए, यूट्यूब पर जो है सब्सक्राइब कर दीजिए, शेयर, कमेंट, लाइक कीजिए और बताइए कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। आपका मेरा वीडियो अच्छा या ख़राब लगने का इंतज़ार रहेगा, कमेंट के माध्यम से बताएं। आप लोग जो हमारा वीडियो देख रहे हैं सभी को मेरा नमस्कार, आदाब। आपका दिन मंगलमय हो, सुखमय हो। बस आप लोगों से विदाई चाहता हूँ। आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें।